अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। फूड फैशन विद अनाबिया में आपको वेलकम करते हैं। आज हम अपने प्यारे से किचन में लाए हैं चिकन पेटीज बॉक्स की रेसिपी, जो कि बहुत मज़ेदार बनते हैं। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने चिकन ली है, चिकन बोलने से और इसके इस तरह क्यूब्स की शक्ल में कट कर लिया है। इस तरीके से इसके पीसेस बना लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले इसको मैरिनेट करने के लिए। सबसे पहले लाल मिर्च का पाउडर है, ये 1.5 टीस्पून है। नमक 1/2 टीस्पून और हल्दी 1 चुटकी है तकरीबन, ये ऐड कर देंगे। उसके बाद लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टीस्पून, सोया सॉस 1.5 टीस्पून और सिरका 1 टीस्पून। इन सब मसालों को अच्छी तरह इसको मैरिनेट करेंगे, मिक्स करेंगे और इसको रखने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसे कुक करना शुरू करेंगे। आइए शुरू करते हैं। पैन में मैंने 1 टेबल स्पून ऑयल डाल दिया, ये गर्म हो चुका है। हम बैटर डालते हैं इसमें और जो है इसको मिक्स करेंगे। जब तक पकाएंगे इसको जब तक हमारे चिकन का कलर चेंज हो जाए और हमारा चिकन कुक हो जाए। चिकन को कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर दिया। अब हम इसे कवर कर देंगे, फ्लेम को नॉर्मल कर देंगे, मीडियम बिल्कुल, ताकि हमारी चिकन गल जाए और पानी भी इसका ड्राई हो जाए। इसको कवर कर देते। चिकन हमारा कुक हो गया है। देखिए फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है, कितनी अच्छी तरीके से कुक हो गया। अब इसको चम्मच की मदद से मज़ीद इस तरीके से हम छोटा कर लेंगे और अब इसे ठंडा करेंगे थोड़ा। उसके बाद बाकी चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। ठंडा हो चुका है, अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 अदद प्याज इस तरह चॉप की हुई और हरा धनिया ये भी बारीक कटा हुआ, एक दो हरी मिर्चें और इसको मिक्स करेंगे। अब हमारी फिलिंग बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मिक्स करेंगे इसको। रेसिपी अच्छी लगी आपको तो चैनल को, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और बेल आइकन पे भी प्रेस किया करें। थोड़ा सा ये आटा लिया है, इसमें मैंने पानी डाल के इसको पतला सा लई की तरह बना लेंगे, ताकि ये हमारे अच्छी तरीके से पेस्ट हो सके। फिलिंग शुरू कर दें। इस तरह की हमें शीट्स चाहिए। ये देखिए, ये समोसा पट्टी कहलाती है, बाजार से आसानी से मिल जाएगी आपको। ये 2 लेंगे हम। सबसे पहले सेंटर में हम जो हमने आटे की बैटर बनाया है उसकी यहाँ पे फिलिंग करेंगे, इधर इस तरीके से सेंटर में। उसके बाद जिस तरह का प्लस का साइन होता है, ये वाली पट्टी हम इस तरह रख देंगे इसमें, इस तरीके से। अब हमने जो बैटर तैयार किया था अपना, वो रखेंगे हम सेंटर में इसके। जितना आप रखना चाहें, थोड़ा या ज़्यादा जो भी, वो रखेंगे। और उसके बाद इस साइड से पहले इसको कवर करेंगे। अब इस साइड से इस तरीके से इसके ऊपर कवर कर देंगे और यहाँ पे हम दोबारा से ये बैटर लगाएंगे दोनों साइड्स पे, दही का बैटर इस तरीके से, ताकि ये अच्छी तरीके से कवर हो जाए और हमारे अंदर की जो फिलिंग है वो बाहर ना आए। सबसे पहले अब इस साइड से इसको कवर करेंगे इसके ऊपर और फिर लास्ट में ये वाला इस तरीके से तैयार हो जाएगा ये पेटीज बॉक्स। इसी तरीके से हम सारे तैयार कर देंगे। देखिए ये सारे तैयार हो गए हैं। इस तरीके से सारे हमने तैयार कर लिए। इसे आप फ्रीज करके भी रख सकते हैं 2 हफ्ते के लिए। आप बनाएं, इसको फ्रीज करें। अब हम इसे फ्राई करते हैं। इसमें डालने एक करके हम इसमें डालते हैं, हम इसे फ्राई करते हैं। फ्लेम को मीडियम रखेंगे ताकि ये जो अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए। एक साइड इसकी ब्राउन हो जाएगी, लेकिन हम साइड चेंज करेंगे। देखिए तमाम जो है वो हो चुके हैं। अब हम इसे प्लेट में निकालते हैं, आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखिए ये तैयार हो चुके हैं और मैंने इसे डिश आउट कर दिया है। लुकिंग वाइज बहुत ज़बरदस्त लग रहे हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखें, अंदर से देखें इसका लुक। रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।